यहाँ पर दोस्तों ओप्पो के मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको टिक टिक की आवाज़ बहुत आती होगी कीबोर्ड के अंदर। आप अगर उसको ऑन करना चाहते हो या फिर बंद करना चाहते हो तो आप दोनों काम कर पाओगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो सिंपली दोस्तों पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पर कोई भी ब्राउज़र खोल लेना है या फिर आप बस आपको कीबोर्ड ओपन करना है, ठीक है। कीबोर्ड ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर एक सेटिंग का आइकन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ये वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के अंदर जाना है एंड यहाँ पर दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा फाउंड ऑन कीबोर्ड। तो इसको आपने ऑन करना है, ठीक है। ऑन करने के बाद आपको वॉल्यूम को थोड़ा अप कर देना है, फुल कर देना है, जैसे भी आपको अच्छा लगे। तो उसके बाद जब आप कीबोर्ड में यहाँ पर कुछ टाइप करोगे ना, तो आपके वॉल्यूम का जो है फाउंड आएगा। अगर नहीं आता तो फिर आपको सेटिंग में जाना है, परफॉर्मेंस के अंदर जाना है और यहाँ पर दोस्तों ये जो वॉल्यूम है ना, इसको आपने थोड़ा इंक्रीज करना है, ठीक है। यहाँ पर इंक्रीज करने के बाद ओके करेंगे एंड अभी देखिएगा यहाँ पर आवाज़ आएगा हमारे कीबोर्ड का। तो सिंपली से यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ तो कीबोर्ड का आवाज़ आता है, मेरे को आता है, आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा लेकिन। तो अगर आपको थोड़ा कम लग रहा हो तो यहीं से ही आप ये काम कर पाओगे, थोड़ा वॉल्यूम को बढ़ा पाओगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप दोस्तों अच्छा लगा होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस।